चाय चाय बोलो चाय चाय CHAI चाय। अम्मी इसमें देखो क्या तैर रही है। क्या तैर रही है? इसमें देखो, झांको। नाच बेटा। हेलो, नमस्ते सर, जियो कस्टमर केयर में आपका स्वागत है। अबे तू अपना नमस्ते अपने पास रख और पहले ये बता कि नेटवर्क क्यों नहीं पकड़ रहा जियो का। जी सर, अभी सर्विस डाउन है सर, तो थोड़ा देर बाद प्रयास अबे कीजिएगा। मेरे को तुम लोगों से बात ही नहीं करना, अंबानी से बात करा। भाई मम्मी बुला रही है। बुलाती है मगर जाने का नहीं। बुलाती है मगर जाने का नहीं। अबे कुत्ते रोटी खाने के लिए भाई अभी मैंने एक आदमी को ट्रक के नीचे धक्का दे दिया। पागल है क्या, मर गया होगा वो? अबे भाई वो तो ऐसे भी मरने वाला था। कैसे? खुद की शादी के कार्ड बांट रहा था वो। के करा से ले हब सवार भातारे आई है होली के बाद। 2025 में पैंट पहनने का स्टाइल, 2035 में पैंट पहनने का स्टाइल, 2050 में होश उड़ा देता है मेरा नूरे मुजस्सिम ऐसा तेरा। आओ एगो ते डायलॉग बोल, एगो हम। रेडी? हाँ फिल्मी ना, अपना से बोल। काजल, हम तेरा से शादी करे। हम सुहाग रहा। पापा मैं 10वीं क्लास में पास हो गया, मेरे को बुलेट चाहिए, मैं बुलेट चलाऊंगा अब। बस इतनी सी बात बेटा, ले तू बुलेट चला। भाई कल मेरे मोबाइल का नेट खत्म हो गया था। क्या बात कर रहा है? हाँ भाई, तो मैं 3-4 घंटे ना घर वालों के साथ बैठ गया। भाई बहुत अच्छे लोग हैं वो। भाई वो देख तेरे गर्लफ्रेंड का बाप आ रहा है। Enemies ahead. अब Get to the safe zone. बहन का छमछम बाबली मारू, ईगो का कंजूरिंग हो रहा है। I love you. सूरत देखी है? नहीं नहीं, मैं तो सिर्फ अहमदाबाद तक ही गया हूँ। बस तो हाँ बोलते हैं, फिर साथ में चलेंगे सूरत देखने। ये बाबू है पढ़ता तो निकाल लिखल बा। पे मैं के पा ये मैं के यू पिया कर साला। उरी साला देख लो, गांव के लोग कहेला कि हम पढ़ रहे नहीं। चल बाबू चल, हमारे संग चल, तोर नौकरी लगवा तनी। नो यार मेरी गर्लफ्रेंड का बर्थडे, मैं उसको गिफ्ट में क्या दूं? एक काम करे, गोल्ड रिंग दे दे। नहीं यार, कोई बड़ी चीज बता। एक काम करते तो है ना, ट्रक का टायर दे दे। हफीज कहाँ जा रहा? अरे बिरयानी बैठ रही है, बिरयानी। अरे मेरे लिए रायता और चटनी बचा। ये बताओ कि तुम्हारे बगल में जो मनोजवा बैठा हुआ है वो क्या है, पुल्लिंग कि स्त्रीलिंग? ये सर, ये तो 100% पुल्लिंग है सर। हम तो इसका नुन्नी भी देखे हुए हैं।
कलुआ भाई साहब के लौंडे, मैं ये कह रहा था, हम तो मजाक कर रहे थे, वो सट्टा थोड़ी था, मजाक थी। मजाक? कल सुबह 10 बजे तक पैसे न पहुँचे ना तो तुम्हारी बहन का खोपड़ा काट